सांस लीजिए, छोड़िए, एक उस तरफ। हेलो, हाथ मोड़िए, इसको ऐसे करिए, फिर रखिए ऐसे। अब आप सांस लीजिए, छोड़िए, सीधा लेटिए। अब दोनों हाथ एक बार ऐसे रखिए, नहीं ऐसे नहीं, ये ऐसे, ठीक है। एक बीच में टुकड़े का कलेश, सांस लीजिए, छोड़िए, उस पे काम बस। आगे बन गया। अब आप करवट लो,